सो हेलो गाइस, व्हाट्सएप फिर से एक बार मेरे साथ स्वागत है। आज मैं गया था हॉट व्हील्स के पैग हंटिंग के लिए। उधर से मेरे को कुछ गाड़ियाँ मिली है जो आज मैं आपको दिखाने वाला हूँ, उसके साथ ही साथ उसकी अनबॉक्सिंग करना है। सो जल्दी से एक एक करके सब हॉट व्हील्स को दिखाते हैं और उनकी अनबॉक्सिंग करते हैं। सो फर्स्ट वन इज द वन ऑफ द बेस्ट कार ऑफ दिस हंट, दैट इज द लैंड रोवर डिफेंडर। एकदम मतलब लैंड रोवर डिफेंडर डबल कैप, मतलब कि ये जो एक्स्ट्रा वाली जो साइड है वो देख सकते हो आप, एकदम येलो कलर में ऑफर में मिली है मेरे को 170 नाइस कार। सो अभी कैसे कि सब जगह पे वो चल रहा है कि आपको वन रियल कास्टिंग और एक फैंटेसी कास्टिंग लेनी पड़ती है। सो उसके कारण मेरे को लेनी पड़ी है L2 रैली और फैंटेसी कास्टिंग ड्यू फॉर 2025। ये भी बहुत मस्त कास्टिंग है, रियल कास्टिंग की तरह लगती है, ठीक है। फिर अनदर कास्टिंग इज दी पोल स्टार, ये भी एक फैंटेसी कास्टिंग है, बहुत मस्त है लेकिन ये। एंड दिस लास्ट वन आई गॉट 4 कार्स एंड द लास्ट वन इज द मैकमार्टी, अ वेरी स्पेशल कास्टिंग। ऑल आई गॉट फॉर लाइक 170 प्राइस अंडर MRP, वेरी गुड। ओके, मेरे को इतनी कुछ खास मिली नहीं गाड़ियाँ क्योंकि आई वॉज लेट। सब लोगों ने अपनी अपनी गाड़ियाँ लेकर चले गए थे, सो मैं बहुत ही लेट पहुंचा वहाँ पे। सो कुछ बात नहीं है, इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं जो भी अच्छी मिली है। जैसे कि ये दोनों तो बहुत बढ़िया मिली है मेरे को, मैकमार्टी और ये डिफेंडर, बहुत ही बढ़िया कास्टिंग्स है। फिर एक्चुअली मेरे पास क्यूकेस की बहुत सारी गाड़ियाँ थी, जैसे कि हमारी फेरारी होगी वगैरह, बहुत सारी अच्छी अच्छी कास्टिंग्स थी मेरे पास क्यूकेस की। सो दैट्स वाई मेरे को इतनी कुछ वो क्यूकेस का हंट था तो इतनी कुछ मेरे को जल्दी नहीं थी, इसलिए मैं थोड़ी देर बाद गया तो लाइक सब खत्म हो गया था। सो दिस वन इज अ गुड कास्टिंग, सो मैंने इसको भी ले लिया, ठीक है। ये दोनों को तो ये दोनों लेनी ही पड़ी क्योंकि ये फैंटेसी कास्टिंग्स, वन मेन लाइन मीन्स वन रियल कास्टिंग, वन फैंटेसी कास्टिंग, दोनों ही लेनी पड़ी मेरे को। So these both are the good castings of fantasies. So अभी जल्दी से इनको अनबॉक्स करते हैं और मैं दिखाता हूँ आपको, ठीक है। तो अभी मैं इनको नेल पेंट, नेल पॉलिश रिमूवर लगा के जल्दी से इनकी अनबॉक्सिंग करता हूँ और फिर आपको दिखाता हूँ। सो गाइज आई एम बैक, मैंने सबको नील पॉलिश रिमूवर लगा तो दिया है, अब देखते हैं कैसे अनबॉक्सिंग होती है। सो पहले हम एक फैंटेसी कास्टिंग लेंगे जो कि L2 रैली। तो इसको ओपन करते हैं ध्यान से, ठीक है। नो हार्म, फैंटेसी है लेकिन फिर भी गाइस गाड़ी तो गाड़ी होती है ना। मेरे को क्या लगता है ना, दिस वन इज नॉट गोइंग टू ओपन दी नाइस, बट इट हैज ओपन दी नाइस। ओके, थोड़ा फार मिट गया है साइड आजू बाजू का, लेकिन उतना भाई ठीक है गाइस, क्योंकि ज़्यादा नील पॉलिश भी नहीं बर्बाद करना ना। सो दैट्स वाई ऐसा कुछ खुला है, देख सकते हो आप, ठीक है एकदम। एंड दिस इज द कार गाइस, एकदम ब्यूटीफुल हाथ में आ चुकी है। पीछे आप देख सकते हो, इसको कुछ फंक्शन तो नहीं लिखा है यहाँ पे, देख सकते हो कार्ड में, लेकिन फिर भी गुड कास्टिंग, क्या ही करे आप लोग। लेकिन मतलब रियल कास्टिंग की तरह लग तो रही है गाइस। जो हमारी फेरारी की गाड़ी आती है, एक फेरारी की कुछ तो नाम नहीं पता, लेकिन उसकी एक SUV आती है, उसकी तरह थोड़ी बार तो दिख रही है उसका रैली वर्जन। सो लाइक ठीक है, इसको फिर से डाल देता हूँ मैं और ये फिर से सील पैक करके रख दूंगा मैं, जैसी थी वैसी, क्योंकि नील पॉलिश से वो पूरा ये नहीं होता। सो इसको रखते हैं यहाँ पे। नाउ दी सेकेंड वन फैंटेसी इज दी पोल स्टार, अ वेरी गुड कास्टिंग, अनदर वेरी गुड कास्टिंग। ओके, सो इसको भी अनबॉक्स करते हैं हम लोग आराम से, पीक परस्यूट में से ये एकदम प्यारे से निकलना चाहिए। दिस वन इज फैंटास्टिक गाइस, ये देख सकते हो आप कितना प्यारा खुला है गाइस, मतलब नो डैमेज टू द कार्ड, बेस्ट गाइस, बेस्ट अनबॉक्सिंग। सो इसको भी निकाल ही देते हैं। सो ये ऐसा कुछ निकला है इसका, वेरी गुड वेरी गुड वेरी गुड। सो दिस वेरी हैवी कास्टिंग, वेरी हैवी कास्टिंग। मुझे थोड़ा सा ना साइबर ट्रक जैसी थी ना, वैसी दिखती है। पीछे इसकी थोड़ी ऐसी रेडिश डिटेलिंग दी है, अगर आपको दिख रही होंगी, देख सकते हैं गाइस, एकदम ऐसा फ्यूचरिस्टिक लुक आता है इसमें।
आगे से कुछ ऐसी दिखती है। लोगो देख सकते हो, कौन सा लोगो है मेरे को नहीं पता, दिख रहा है क्या आपको? मतलब ऐसे प्लस साइन वाला लोगो है, कार्ड के ऊपर दिख जाएंगे आपको, ये ऐसे प्लस साइन वाला लोगो है, ठीक है। गुड कास्टिंग, यहाँ पे 2010 लिखा है, मतलब सर्फिंग बोर्ड दिया है यहाँ पे, और यहाँ पे 20 और यहाँ पे 10 लिखा है। और वेरी गुड, डिटेलिंग भी बहुत बढ़िया की हुई है, ठीक है। ये थोड़ा सा इसका जो ग्लास है ना, ये थोड़ा सा मेरे को ये लग रहा है, मतलब ऐसे लूज लग रहा है थोड़ा, ठीक है। मेरी पीस में हुआ है या फिर सभी पीस में, ऐसा मेरे को नहीं पता, लेकिन वेरी गुड कास्टिंग। इसको भी रखते हैं साइड में। देन अनदर वन इज दी डिफेंडर, और वेरी गुड कास्टिंग। लाइक मेरी सबसे पसंदीदा एसयूवी यही है अभी तक जो भी मेरे कलेक्शन में। आई होप ये बस अच्छे से निकले, क्योंकि मैंने तो इसको बहुत देर से लगा रखा था, बस अच्छे से निकलना यार। यस गाइस, थोड़ा भाई साहब बहुत बढ़िया निकला है, बहुत ही बढ़िया, मतलब आप देख सकते हो विदाउट डैमेजिंग एनीथिंग, ये बहुत ही बढ़िया निकला है, देख सकते हो, ठीक है। दिस इज द कार्ड एंड दिस वन इज द कार यार, सो गुड, सो प्रीटी। लाइक आगे से आप डिटेलिंग देख सकते हो, इतनी कुछ आगे से खास नहीं है डिटेलिंग, ठीक है। कैमरा जूम नहीं मार रहा है, सो साइड से देख सकते हो आप, योकोहामा की ब्रांडिंग की गई है, ठीक है। एंड लाइक द डेजर्ट येलो कलर, वेरी ब्यूटीफुल। पीछे भी ऐसे रेड डॉट्स वगैरह दिए हुए हैं। आगे से तो गाड़ी का लगती है यहाँ पे वो कुछ हवा निकलने का ये दिया हुआ है पाइप, ठीक है। अ वेरी गुड व्हाट वी कैन से ऑफ रोडर, हमेशा से ये सबकी फेवरेट बनी है गाइस, और ये हॉट व्हील्स में आने के बाद तो भाई सबकी ही फेवरेट बन चुकी है। सो यस, ये भी अनबॉक्स हो चुकी है, 4 गाड़ियाँ मेरी अनबॉक्स हो चुकी हैं। एंड दिस वन इज दी मैक मर्ती स्पेले, न्यू फॉर 2025। ओके, बहुत बढ़िया कास्टिंग है। इसको भी अनबॉक्स करता है, जल्दी मैं अनबॉक्स करके दिखा देता हूँ, क्योंकि वीडियो बहुत ही लंबी हो रही है। इसकी भी अनबॉक्सिंग बहुत सही हुआ है, एकदम नो एनी, ये देख सकते हो ऐसी कुछ गाड़ी है। यहाँ पे इसकी ग्लास आती थी जो नहीं है, एकदम वेरी गुड हाइपर कार है मेरे हिसाब से ये। इधर मैक मर्ती का सब ये भी दिया है ब्रांडिंग, ठीक है। ऐसे कुछ गाड़ी है, बहुत ही मतलब छोटी कॉम्पैक्ट वेरी गुड कार, ओके। सो ये वाले पैक हंट में मेरे को बहुत ही बढ़िया कास्टिंग्स मिली, मतलब फैंटेसी कास्टिंग्स का इस बार ग्रुप नहीं बनाया हुआ था, ये बहुत अच्छी बात की उन्होंने, मतलब बहुत बढ़िया चीज़ की है उन्होंने। सो आई कैन चूज विच फैंटेसी आई वांट, तो इसीलिए मेरे को ये 2 बहुत बढ़िया फैंटेसीज मिल गई, और ये 2 बहुत बढ़िया मेरे को रियल कास्टिंग्स मिल गई। सो एट द एंड आई एम हैप्पी विद दिस हंट एंड माई हॉट व्हील्स। सो मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। शेयर दिस वीडियो एंड लाइक दिस वीडियो, बाय।